अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाइयों। तो जैसे बेगम की अम्मी के घर से वापस आए थे तो सैफ की इतनी ज़्यादा तबीयत ख़राब थी ना, आपको हम क्या बताएं। तो हम ना शाम को जाके ना रात को दवाई भी ले आए थे, इसे ऑक्सीजन भी लगवाया था। इसे इतनी खांसी लगी हुई है ना, इसकी सांस का ज़्यादा मसला बन जाता है। जब भी इसको खांसी लगती है ना 5-5 4-4 मिनट ना इसके फिर सांस नहीं निकलता, फिर इतना ज्यादा रोता है। मैं क्या बताऊं, बुखार भी है, इसके सर इतना गर्म होता है और हाथ पांव भी ना बहुत ज्यादा गर्म होते हैं। पता नहीं क्या मसला है इसको, और दिन ब दिन ना कमजोर होता जा रहा है। इसकी आधी हालत बच चुकी है। जी पहले माशाल्लाह से इतना पहले ज्यादा मेरे बेटे की सेहत जो है ना बहुत ही अच्छी थी, लेकिन अब जो है ना इतना कमजोर हो गया, बहुत ही ज्यादा कमजोर हो गया है। पता नहीं क्यों नहीं ठीक हो रहा है। बुखार पहले कुछ दिन पहले हुआ था, ठीक हो गया था, लेकिन अब ना इसके हाथ पांव और सर जो है ना मुसलसल गर्म रहता है। पता नहीं इसके जिस्म के अंदर बुखार ना हो। हालांकि हमने बड़े डॉक्टर को भी चेक करवाया था इसे, एक सिस्टर ने हमें कुछ हेल्प की थी। कम से कम 15 दिन 20 दिन हो चुके हैं। तो पहले ना हम एक सिस्टर ने हेल्प की थी कि आपकी ना साइकिल वगैरह ले, तो वो तो हमने बच्चों के कपड़े लिए थे। फिर वो ना माशाल्लाह से बहुत बड़े डॉक्टर हैं, तो हमने उससे पूछा था कि हमें क्या करना चाहिए। तो उन्होंने सैफ की दवाई बताई थी, तब तो ठीक हो गया था कि ये वाली इसने कहा था दवाई पिलाने, लेकिन अब वही इसका हाल है। सर भी गर्म होता है, हाथ पाँव भी मुसलसल गर्म रहते हैं और कमजोर बहुत ज्यादा होता जा रहा है।